तो आज से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ 100 डे 50 बजट गेमिंग पीसी बिल्ड्स का चैलेंज। 50 बिल्ड्स इसलिए क्योंकि हर दूसरे दिन आपको एक नया वीडियो मिलेगा। पीसी दो सेगमेंट में आते हैं, एक राइजन बेस्ड और दूसरा इंटेल बेस्ड। इसलिए पहले 30 रील्स में हम सिर्फ राइजन पीसी बिल्ड्स दिखाएंगे और बाकी के 30 रील्स होंगे इंटेल पीसीस के ऊपर। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, हर रील में आपको मिलेगा कंपोनेंट्स की बाइंग लिंक्स, रियल वर्ल्ड एफपीएस एंड बेंचमार्क और अंतुतु स्कोर भी, ताकि आपको ये समझ आए कि आपके लिए कौन सा पीसी बेस्ट होगा। तो अगर आप सच में एक बेस्ट बजट गेमिंग पीसी लेना चाहते हो तो हमारे साथ जुड़े रहो और लाइक सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलना। अगले वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है, मिलते हैं वहां पर।